Good afternoon, students. I am Prabhat Kumar Sahu from DPS High School Banthali. Welcome you all to the virtual studio Sundargarh. Today we are going to discuss an important topic of your English grammar book, the present simple tense and its uses. You have the clear idea. You have got the clear idea about time and tense. Let's go to the smart board and discuss about the present simple tense. In previous class, you have got the clear idea about time and tense. Let's recapitulate it. Time is a universal concept. It can be measured in terms of years, in terms of months, day, hours, minute, etc. We can divide it, the time, broadly into 3 periods: present time, past time, and future time. Before now, past times, now that indicates present times, then after now it indicates future time. Tense is a form of the verbs that is used to express time. Ame tense jodi bujhiba tahale tense hoche verb ra form. A verb must have a tense to denote times. Dekhiba, example, he has written a novel. He has written, present tense, has helping verb, and written main verb. The present time, but more present time, he has written a novel. Second, he wrote a novel last year. Here denotes the past times, and denotes the past tense. So jehetu इंग्लीश रे भाव रो आमे जदि देखिबा ताहेले तार फ्यूचर टेंस फॉर्म नाही, तेनु इंग्लीश रे हमर दुईटा टेंस अछि। जेमिति आमे जदि गो कहबा, गो रो तीनटा फॉर्म कहबा, गो, वेंट, गन। गो रो पास्ट टेंस ला वेंट, किंतु गन तार पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म, जेतु फ्यूचर जेतु तार नाही फॉर्म भाव रो, तेनु इंग्लीश रे हमर टेंस को आमे रोलली डिवाइड इन टू टेंस, प्रेजेंट टेंस एंड पास्ट टेंस। For example, our Pathan Samanta Mathematics Scholarship Test examination starts tomorrow. Here the tense is present. Tense is present, but the time here is future time. Tomorrow jo lekha hai ki seta tomorrow asanda kali seta hochi bhavishyata samay ku darshauchi. And starts eta jo tense byabahar hela eta present tense ba present simple re byabahar hoichi. एक्सप्रेशन ऑफ प्रेजेंट टाइम, मैं प्रेजेंट टाइम कैसे एक्सप्रेस करिबा, ना प्रेजेंट सिंपल एंड प्रेजेंट प्रोग्रेसिव। एक्सप्रेशन ऑफ पास्ट टाइम्स थ्रू प्रेजेंट परफेक्ट प्रोग्रेसिव, पास्ट सिंपल, पास्ट प्रोग्रेसिव, पास्ट परफेक्ट प्रोग्रेसिव। एक्सप्रेशन ऑफ फ्यूचर टाइम, वी कैन एक्सप्रेस फ्यूचर टाइम थ्रू प्रेजेंट सिंपल टेंस, प्रेजेंट प्रोग्रेसिव टेंस, बी गोइंग टू प्लस मेन वर्ब, shall, will plus main verb, and shall, will, have plus verb third हमें use करेंगे। There are 4 aspects of present tense: present simple, present progressive, present perfect, and present perfect progressive. We are going to discuss first one, that is present simple. We are going to discuss about its usages. The sun rises in the east. Second sentence, Rinki goes to school every day.
The student play football every day. Next one is, I brush my teeth every day. These are affirmative sentences. And first you have to put subject, then verb, base form of the verb. I mean, first to, the sun rises in the east. It is subject, the sun. Then rise, it is a verb. I mean, subject for a verb, base form. How the subject, if the subject is third person singular, then we add s or yes into the verbs. And verbs re s kimba yes logaiba. Jodi third person tritiya purusha ekavachan heitibo tahale ame kon kariba verb re s kimba yes logaiba. Tenu the sun third person singular, then rises in the east. Rinki goes to school every day. Rinki has third person singular. So go verb ra amar jo jodi s form logaiba tahale goes to school every day. Third, the students play football every day. The student, third person plural form. So, play, base form of the verb. The student play football every day. I brush my teeth every day. These are affirmative sentences. Example of the affirmative sentences. First, you have to write the subject. Then, put the verb. If the subject is third person singular, then s or yes into the verbs and other words. Make sentences. I read storybook. I read storybook. You read storybook. Monisha reads storybook. You can. Cow eats grass. They eat rice and curry. These are the example of the affirmative sentences or declarative sentences. Let's know how to add s or es into the verb, based form of the verb. If the subject is third person singular, I mean s kimba es kipore lagaiba verb re based form re tapre ame janiba. There is story. She, he, and it. Here are the subject are I, we, they, you. Here we have to s form into the verb. Add s form. I mean, kemiti s form logaiba. Verb re s kemiti logaiba. You would story madham re. S kono kono kemiti logaiba. S, can I play with you? Koji s koji. मु तुम सांगरे खेली पारिबी कि माने कहउछंती आई वी दे यू माने कहउछंती नो वी डोंट वांट टू प्ले विथ यू हमें खेलेउ नै तपरे से नेक्स्ट ही सी इट को कहउछी देन कैन आई प्ले विथ यू माने कहउछंती यस श्योर You can play with us. He, she, it, emane kojanti. Tumi ama sangare kheli paribo. So what can I do? Mu kona karibi? So s pocharuchi. I will stand in the beginning of the sentence and you will catch the verb. Subject kohuchi. He, she, it, third person singular subject kojanti. I will stand in the beginning. Mu has to rahibi. Aao, tumi verb ko catch karibo. Verb sangare missive. Let us show how. First, subject plus verb. Amar jodi present simple katha kahiba, subject plus verb. Subject pore verb dui prakar ame to be verb au verb ra base form or s form. Verb ra to be form re kon hoy am, is, are. And verb ra base form re kon achi go, read, swim jaha bi achi seta base form re use hobo. To be form jodi dekhiba, I am a student. She is a doctor. It is affirmative sentence. Tapre ami jodi negative
हमें सेंटेंस देखिबा आई एम नॉट ए स्टूडेंट सी इज नॉट अ डॉक्टर अपने हमें देखिबा इंट्रोगेटिव सेंटेंस आम आई ए स्टूडेंट्स इज सी अ डॉक्टर नेक्स्ट हमें रूल देखिबा केमिति एस हमें वर्ब रे एस किंबा यस कोनो ऐड करिबा हमें देखिबा run runs smile smiles reads reads writes it as it so verbs ending in y jodi y re end hochi tahale kon kariba vowel plus y vowel vowel achi dekho play tar agur kon achi e hela vowel tame kon kariba s judiba add s vowel plus y jodi achi ame kon kariba jodi third person singular verb re ame kon kariba s logeiba jodi ta agru jodi a achi वाई अच्छी तागुर जदि भावेल अच्छी ताहिले हमें एस लगेबा पी पीज अबे कंसोनेंट प्लस वाई वाई पूर्वरु जदि वर्ब रे वाई अच्छी लास्ट को वाई अच्छी और तार पूर्वरु जदि कंसोनेंट अच्छी ताहिले हमें कोन करबा चेंज द वाई बाय आई हमें वाई को कोन करबा चेंज कर देबा आई कर देबा देन एट यस हमें यस को ऐड कर देबा सपोज स्टडी स्टडीज क्राय क्रैच वर्ब एंडिंग इन ओ एस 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 एच सी एच एक्स जेड यदि एई वर्ब एई शब्द ए वर्ड रे यदि एंड हेतिबो ओ रे एस एस रे एस एच रे सी एच एक्स जेड रे देन वी ऐड यस गो ओ रे एंड हेचि गोज यस ऐड कर देबा watch watches miss misses relax relaxes wash washes swish swish swishes eta jodi o kimba ss sh ch x z end heichi tahale ame yes add kariba rule ko outre dekhe verb ending in o o re jodi ending heuchi ame yes kariba देन हिसिंग साउंड लाइक एस एस एच पी सी एच एक्स आम यस एड करवा देन कंसोनेंट जदि अच्छी वाई वाई को लास्ट को अच्छी भर वाई वार्ड लास्ट अच्छी एंड कंसोनेंट जदि अच्छी ताहले आम कौन करवा आई एस आई को काटिदे आई एस जोड़ीदे भर्ब एंडिंग इन भावेल प्लस वाई भावेल प्लस भावेल सांगर जदि वाई अच्छी आम प्ले प्लेस जोड़ा एटा रूल how to add s form into the verbs then make an affirmative sentence I play tennis you have to make it negative sentences play speed the main verb main verb ko hum bhag kar deba tagaru hum kon kar deba डू नॉट और डज नॉट हमें लगे देबा डोंट एटा हमें जदि कांटेक्टेड फॉर्म में करबा डोंट और डज नॉट रे डजंट हमें जदि करबा रिप्ले मेन वर्ब ताको हमें डिवाइड कर देबा फर्स्ट हमें जदि नेगेटिव करूछु हमें जदि थर्ड पर्सन सिंगुलर अछि ताहेले हमें डज नॉट लगेबा नहले हमें डू नॉट लगेबा आई प्ले टेनिस I don't play tennis. I like pizza. I भाग कर देवा don't like pizza. She works on Friday. She works. Here the subject is third person singular. So आमे कौन करीबा third person जेहतु singular अच्छी आमे नेगेटिव कला बेले डू नॉट जगह डज नॉट करिबा हम भाग कर देबा एस फॉर्म जोड़ देबा डज नॉट डजंट वर्क सी डजंट वर्क ऑन फ्राइडे सी डजंट वर्क ऑन फ्राइडे हमें जो नेगेटिव करिबा सन डज नॉट राइज इन द ईस्ट देन रिंकी डज नॉट गो टू स्कूल एवरीडे थर्ड पर्सन सिंगुलर जेतु सब्जेक्ट से डज नॉट लाइक आगरु द स्टूडेंट डू नॉट प्ले फुटबॉल एवरीडे हमें डू नॉट लगे देले
आई डू नॉट ब्रश माय टीथ एवरी डे। नेगेटिव आम कौन कर सब्जेक्ट फास्ट सब्जेक्ट लिखा तापर आम डू और डच आम जो थर्ड पर्सन सिंगुलर अच्छी डच नट लगे आदि थर्ड पर्सन सिंगुलर नुहे आम डु नट लगे प्लस अदर वर्ड्स आई डू नट स्टडी मैथ आई डू नट इट फिश माई फादर्स डज नट इट फिश देन यू डू नट प्ले चेस यू डू नट राइट बाइसाइकिल सचिन डज नट प्ले चेस ये आम नेगेटिव सेंटेंस आम फास्ट पढ़ी अफर्मेटिव देन नेगेटिव सेंटेंस फॉर्मेशन नेक्स्ट इंट्रोगेटिव सेंटेंस फॉर्मेशन ऑफ इंट्रोगेटिव सेंटेंस आई गेट अप एट आई डो क्लक आम इंट्रोगेटिव कमि करवा मेन भर है गेटअप को आम लिखीदे तगर आम कौन कर फास्ट रू आम हेल्पिंग वर्क डू और डच डू और डच आम स्प्लीट स्प्लीट द मेन वर्क डू करदे गेट अप फास्ट लगे डू आई भी कर पार यू भी कर डू आई गेट अप एट आई डो क्लक डू यू गेट अप एट आई डो क्लक आम ये कर फास्ट आम जो ऑक्सिलरी वर्ब हेल्पिंग वर्ब को डू और डनस लगे फास्ट टू तापर सब्जेक्ट तापर मेन वर्ब तापर अदर वर्ड्स आई ऑफन वाच टीवी हियर वर्ब इज वाच जेहेतु ए वर्ब टा क्रियाटा है वाच आम क्रिया को विभाग करदे फास्ट हेल्पिंग वर्ब लगे डू वाच नेक्स्ट सब्जेक्ट लगे नेक्स्ट जो वर्डटा अच्छी ऑफन ऑफन वाच टीवी डू यू ऑफन वाच टीवी इट इज एन इंट्रोगेटिव सेंटेंस हाउ टू मेक इंट्रोगेटिव सेंटेंस रवि प्लेज टेनिस ऑन फ्राइडे फ्राइडे मान रवि टेनिस खेले आम जदि ताको इंट्रोगेटिव करवा प्ले है मेन वर्ब को आम भाग करदे फास्ट हेल्पिंग जो डू वर्ब ए थर्ड पर्सन सिंगुलर आम कौन कर डच को आपको आने पकेबा एस फॉर्म अच्छी तार डच को आपको आने पकेले देन आम सब्जेक्ट टा लिखे देबा डच रवि प्ले टेनिस ऑन फ्राइडे फास्ट आम जब इंट्रोगेटिव सेंटेंस करूछु ताहले आम टू और डच लगेबा तापर सब्जेक्ट तापर मन वर्ब मेन वर्ब तापर एंड देन अदर वर्ड्स लेट अस प्ले अगेन लेट अस प्ले अगेन अबाउट हाउ टू मेक इंट्रोगेटिव सेंटेंस लेट अस प्ले अगेन हियर डू आई रीड डज आई रीड्स डज आई रीड डू आई रीड व्हिच वन इज करेक्ट व्हिच वन इज करेक्ट डू आई रीड डज आई रीड डज आई रीड Do I read? Do I read? Do I read? Do I read the newspaper? It is the correct answer. Second, which one is correct? Do we brush? Do we brush? Does we brush? Does we brush? Which one is correct? Do we brush? Do we brush? Does we brush? Does we brush? Which one is correct? ये भीतरों कोटा थे. Does we brushes our teeth or do we brush our teeth? Here correct answer. Do we brushes? Do we brush? हमें जब दी third person singular से जगह रे हमें s किंबा s लगेगा. इधर यह तो we होती है ठहरे. We होती है हमारा first person singular form में होती. तेरे को हमें brushes switch करेगा नहीं. Do we brush is correct answer. Do we brush our teeth? Do you speak English? Do you speak English? Does you speak English? Does you speak English? Which one is correct? ये भी तो कोटा correct. Do you speak English? हाँ very good. Speak English? Do you speak English? This correct one. Do he waters? Does he waters?
टच ही वाटर्स कौटा ठीक डू ही वाटर्स हर पर्सन जेहेतु डज ही वाटर्स डज ही वाटर वेरी गुड डज ही वाटर द प्लांट्स से प्लांट रे पानी दिए दिए कि डज सी राइट डू सी राइट डज सी राइट्स डज सी राइट व्हिच वन इज करेक्ट वन Does she write? Does she write? Does she write on the board? Do they travels? Do they travel? Does they travel? Does they travels? Which one is correct? Do they travel? Do they travel? Very nice. Do they travel by car? Do she takes bath? Does she take bath? Does she takes a bath? Do she take a bath? Which one is correct? Does she take a bath? Takes a money. Does she take? Does she? Yes, how jodi bani? Yes, jee tu fast tu jodi yesi. Ame aho yes lage jani. Main bhari. Do they go? Do they go? Does they go? What a thing? Does they go fishing? Does ame third person plural form re achi tenu ame does lagewani do they go fishing go ame first two ame discuss karichu affirmative sentence the sun rises in the east tapre ame negative the sun does not rise in the east अपने इंट्रोगेटिव सेंटेंस डज सन डज द सन राइज इन द ईस्ट देन आम करवा नेगेटिव इंट्रोगेटिव आम नेगेटिव इंट्रोगेटिव डिस्कशन करवा डज नॉट द सन राइज इन द ईस्ट मैं करिबा डज आम जब नेगेटिव इंट्रोगेटिव करवा डज नॉट को फास्ट वाणी पकेबा देन सब आम कौन करवा डज नॉट पर आम सब्जेक्ट सब्जेक्ट है द सन देन भर जो मन मेन भर्ब थी राइज जेहेतु थर्ड पर्सन सिंगुलर आम डज नॉट लगे राइज इन द ईस्ट डज नॉट रिंकी गो टू स्कूल एवरीडे एटा डज नॉट आम लगे थर्ड पर्सन सिंगुलर जेहेतु थर्ड सेंटेंस डू नॉट द स्टूडेंट एटा स्टूडेंट्स प्लुरल फॉर्म तेणु आम डू नॉट लगे डू नॉट द स्टूडेंट्स प्ले फुटबॉल एवरीडे डू नॉट आई ब्रश माय टीथ एवरीडे एटा नेगेटिव इंट्रोगेटिव एग्जांपल ऑफ द नेगेटिव इंट्रोगेटिव पहला फास्ट इंट्रोगेट हमें कौन करबा डू और डज नॉट लगेबा तब यदि हम यदि थर्ड पर्सन सिंगुलर डज नॉट लगेबा नहले हमें डू नॉट लगेबा देन सब्जेक्ट सब्जेक्ट पर भाव रो बेस फॉर वन लगेबा देन अदर वर्ड्स नेक्स्ट वी आर गोइंग टू डिस्कस वेरियस यूजेस ऑफ प्रेजेंट सिंपल टेंस मैं प्रेजेंट सिंपल क्यों क्यों क्षेत्र में व्यवहार करूँ आई गो टू स्कूल एवरीडे माई फ्रेंड्स यूजुअली कम्स विद मी आई वी ऑफन रीच द स्कूल बिफोर टाइम समटाइम्स वी गेट द लेट बट आवर टीचर नेवर गेट्स एंग्री विद अस एटा गोटे गोटे हैबिचुअल एक्शन आम दैनंदिन गोटे अभ्यासगत कार्य जो थे प्रेजेंट सिंपल व्यवहार करवा आई गो टू स्कूल एवरीडे दैनंदिन प्रतिदिन जीवार अभ्यास कार्य बुझाऊँ ये सब जगार सब उज्वली अफन समटाइम्स एडभर्व गुड़िक नेभर एटा व्यवहार होता है आम जब देखा ये जगह आम जब हैबिचुअल एक्शन बुझाऊ आम कौन करवा प्रेजेंट सिंपल टेंस व्यवहार करवा नेक्स्ट आम लॉज ऑफ नेचर जनरल एंड साइंटिफिक ट्रुथ द सन राइजेस इन द ईस्ट एटा जनरल ट्रुथ द सन राइजेस सूर्य पूर्व दिगरे उदय हुए आम पूर्व दिगर आगर भी उदय होते वर्तमान भी भविष्य भी जनरल ट्रुथ जेहे बुझे ये आम प्रेजेंट सिंपल टेंस व्यवहार है प्रेजेंट सिंपल टेंस कौन सब्जेक्ट प्लस भर्ब बेस फॉर्म जदि थर्ड पर्सन सिंगुलर हो एस और यस लगे टाइगर्स लिव इन फॉरेस्ट टाइगर्स लिव इन फॉरेस्ट ये जनरल ट्रुथ
water boils at 100 degree Celsius. It is scientific truth. Jala 100 degree tapamatra re phute ashvibhuta hoite. Light travel faster than sound. Light travels faster. Aloka amar shabda tharu adhika vegare gati karithae. Spring come after winter. It is jehetu laws of nature, a general and scientific truth. सब जो वैज्ञानिक सत्य है कि साधारण सत्य है प्राकृतिक सत्य घटना है चिरंतन सत्य घटना सब ये सब आम कौन कर प्रेजेंट सिंपल व्यवहार कर. नेक्स्ट आई एम हंग्री ये जगह वर्तमान स्थिति कह आई एम हंग्री कम वर्तमान स्थिति से जगह आम प्रेजेंट सिंपल व्यवहार कर. माय ब्रदर स्टडीज एट ए स्कूल नियर माय विलेज. माय ब्रदर स्टडीज प्रेजेंट सिंपल कहीं वर्तमान स्थिति मो भाई मो गाँ पाख स्कूल पढ़ुच. भुवनेश्वर इज द कैपिटल ऑफ ओडिशा. एटा परमानेंट चिरंतन जो स्टेट स्थिति को बुझेगा आगर भी थिला वर्तमान भी अच्छी भविष्य भी थी. भुवनेश्वर इज द कैपिटल ऑफ ओडिशा. भुवनेश्वर ओडिशार राजधानी. द अरेबियन सी इज टू द साउथ ऑफ इंडिया. माय फादर वर्क्स इन ए फैक्ट्री. वर्तमान स्थिति किंबा चिरंतन स्थिति को बुझेले आम कौन कर प्रेजेंट सिंपल व्यवहार करवा. नेक्स्ट गिविंग रनिंग कमेंट्रीज. रनिंग कमेंट्री इंस्टाटेनियस आम जो तत्क्षण गोटे सांगे सांग गोटे घटनाटे हूँ से जगह आम प्रेजेंट सिंपल व्यवहार करते. विराट कोहली हिट्स भूल अच्छी हिट्स एच आई टी एस हिट्स ए ह्यूज सिक्स ये जगह आम प्रेजेंट सिंपल व्यवहार करवा. नेक्स्ट प्लान फ्यूचर एक्शन और टाइम टेबुल. आगर जो प्लानिंग हो सारी टाइम टेबुल जोटा फिक्स चेंज कर ना जोटा ऑफिशियल टाइम टेबुल जो व्यक्तिगत नुहे जो सहजरे परिवर्तन करना फिक्स आगर से जगह आम कौन कर प्रेजेंट सिंपल फ्यूचर फ्यूचर टाइम को आम दर्शेवाई कौन कर प्रेजेंट सिंपल व्यवहार करवा. आवर प्राइम मिनिस्टर विजिट्स रूसिया टुमरो. यहाँ टुमरो फ्यूचर को दर्शाऊ किंतु आम जेहेतु प्लान हो सी आगर ऑफिशियल एंड टाइम टेबल ये सब होती तेणु यठार प्रेजेंट सिंपल व्यवहार होती. आवर स्कूल ओपन्स एट 9:30 AM. यहाँ ओपन्स लगे द वंदे भारत एक्सप्रेस एरिवस एरिवस एट झारसुगुड़ा. यहाँ जो फिक्स टाइम टेबल आम टेबल को बुझे बा आगर एरेज हो जगह आम प्रेजेंट सिंपल व्यवहार कर. फॉर्मल डिक्लेरेशन आउ कौन अच्छी फॉर्मल डिक्लेरेशन व्यवहार होती. द कलेक्टर डिक्लेयर्स द फ्लावर शो ऑफ हिज डिस्ट्रिक्ट ओपन्स. डिक्लेयर्स फॉर्मल भाव में कौन सी घोषणा करार अच्छी कौन है से आगे ओपन्स लगे प्रेजेंट सिंपल टेन्स. आई एपोलोजाइज फॉर माय मिस्टेक जगह आम प्रेजेंट सिंपल व्यवहार हो. नेक्स्ट इन इफ क्लोजेस आउ जगह व्यवहार करवा. इफ क्लोजेस इफ यू पर ऑयल एंड वाटर इट फ्लोट्स. आम जदि पानी रे तेल पकेबा यह भासीब. आम इफ क्लोज रे इफ यू पर ऑयल एंड वाटर वाटर आम प्रेजेंट सिंपल व्यवहार है. इफ यू हिट आइस आम जदि बरफ को गरम करवा इट मेल्स यह तरल. इफ क्लॉज मानक आम व्यवहार करता हूँ प्रेजेंट सिंपल टेंस. नेक्स्ट प्ले ए गेम अबाउट डेली रूटीन. द अलार्म क्लॉक डैश टाइम टू गेट अप. रिंग रिंग्स रिंगेस व्हिच वन इज करेक्ट. रिंग्स वेरी गुड वेरी गुड. मिस्टर मधु डैश ए कप ऑफ कॉफी. Drinks, drank, drink. Drink, drink. Mr. Madhu, third person singular. Drink. क्या नुकसान है बा? Drinks, हाँ? Drinks. Drinks is the correct option. He does some exercise. Does. He does, does. Some. Does some exercise. Very good. Then he dashes shower.
Has, has, or have? Has. Third person? Singular. Has have or have? Has. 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 Third person singular have a one, hello. One have a has. Has is the correct option. He does his hair. Combs. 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 Me third person singular is only has kimba has add with. Bobby. Combs. Combs. Combs is the correct answer. He dash the dog before leaving home. Walks, walkers, walk. Go down. Walk, walk. हमें s सो बोले हमें जो भी third person singular अच्छी हमें s add करीबा. Walks. He dash to the park. He dash to the park. Runs, runs or run? Runs. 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 Run. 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 Runs. Very good, very good. He dash the pigeons. Heads, heads or feet? He feed the pigeons. Feet. मैं third person singular सब में feed. Heads. Heads. He dash back home. Rides. Right. Roads. Rides. Rides. Rides is the correct one. Very good. He dash the flowers. Water, waters, water, water. Which one is correct? Waters. Water. Amaz. Waters. Amaz. Yeah. Waters. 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 Is correct option. Very good. Then he dash each lunch. Prepares. Prepare. Prepares. Prepares. Very good. S तो लागू छे PPR PPR हैले एडा हो हिज वाइफ ऑलवेज डैश टीवी इन द मॉर्निंग वाचिंग मे वाचिंग सिंपल टेंस सबले मे कोन करबा थर्ड पर्सन सिंगुलर थिले एस किंबा एस ऐड करबा वाचेस एच watches is the correct option. After lunch, she dash to town. Drives, drive. After lunch, she dash to town. Drive, drives or drives? Drive. Probably yes, Kimba, yes. I mean, bhabe loge ba. Drives. Mr. Black dash in the afternoon. Paint, painting or pants? Painting. Painting. हमें सोवले सोवले एस किंबा एस लगाइबा हमरो थर्ड पर्सन सिंगुलर कोन हबो पेंस देन ही डैश द फ्लोर स्वीप्स स्वीप और स्वीप्स स्वीप स्वेप्स और स्वीप्स स्वीप्स हमें सोवले एस लगाइबा थर्ड पर्सन सिंगुलर दे हमें वर्ब रे एस और ईएस लगाइबा कोन हबो स्वीप्स He dash to bed at midnight. Goes. Goes. Very good. Goes. Goes. The... Goes. Goes. Very nice. Very nice. Then homework for you. First lesson. Odisha Mur Rajya.